ভারতীয় মৌসুম ভবন দেশ জুড়ে যে আবহাওয়ার পূর্বাভাস জারি করেছে সে এক নজরে জেনে নেওয়া যায় সিরপটিক সিস্টেম হ্যাঁ जो एक पश्चिमी विक्षोभ था वो जो उत्तर पाकिस्तान और उसे सटे हुए स्थानों में था वो अब जम्मू कश्मीर और उसे सटे हुए स्थानों में समुद्र तल से 3.1 किलोमीटर ऊपर देखा जा सकता है उसके अलावा जो पूर्वोत्तर आसाम और उससे सटे हुए स्थानों का जो चक्रवाती परिसन था अब वो समुद्र तल से एक किलोमीटर तक ऊपर दिखाई दे रहा है आज की हम मुख्य बंधु की बात करें तो पश्चिमोत्तर और मध्य भारत के अधिकांश स्थानों में दिन का तापमान सामान्य से लगभग तीन से छः डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा मिला है और उसके अलावा अगर हम अरुणाचल प्रदेश में की बात करें तो वहाँ पर 12 और 13 तारीख को एकाध स्थानों पर भारी वर्षा या हिमपात की संभावना व्यक्त की गई है और अगर हम तापमान का जो पूर्वानुमान देखें तो न्यूनतम तापमान के लिए पहले बात करेंगे तो उत्तर पश्चिम और उसे सटे मध्य भारत में अगले दो तीनों के दौरान न्यूनतम तापमान में लगभग एक से दो डिग्री सेंटीग्रेड की गिरावट और पूर्वी भारत में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट की संभावना है उसके बाद इन क्षेत्रों में लगभग दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होने की संभावना है उसके अलावा महाराष्ट्र में अगले दो दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में लगभग एक से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट और उसके बाद एक से दो डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होने की संभावना है देश के शेष स्थानों में अगले पाँच दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में कोई महत्वपूर्ण बदलाव होने की संभावना नहीं है अब हम अधिकतम तापमान की बात करें अधिकतम तापमान की पूर्वानुमान की तो उत्तर पश्चिम भारत में अगले एक से दो दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में लगभग एक से दो डिग्री सेल्सियस की क्रमिक गिरावट और उसके बाद लगभग दो से तीन डिग्री सेल्सियस की क्रमिक वृद्धि की संभावना है और मध्य भारत के अगले में अगले तीन दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में कोई महत्वपूर्ण बदलाव की संभावना नहीं है लेकिन उसके बाद के तीन दिनों के दौरान दो से तीन डिग्री सेल्सियस की क्रमिक गिरावट की संभावना है उसके अलावा पूर्वी भारत में अगले तीन दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में लगभग दो से तीन डिग्री सेल्सियस की क्रमिक गिरावट और उसके बाद से दो से तीन डिग्री सेल्सियस की क्रमिक वृद्धि की संभावना है अब हम सब डिजन वाइज मौसम की चेतावनी पर ध्यान देंगे तो दिन एक जो कि 12 तारीख आज के लिए है अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम में भारी वर्षा की चेतावनी दी गई है एक आधा स्थानों पर उसके अलावा अरुणाचल प्रदेश और आसाम मेघालय में मेघ गजट और वज्रपात की चेतावनी दी गई है अगर हम कोहरे की बात करें तो घना कोहरा एक आधा स्थानों पर जो गंगे पश्चिम बंगाल और सिक्किम के एक आधा स्थानों पर हो सकती है उसके जो आज दूसरे दिन के लिए कल के लिए जो कि तेरह तारीख है उसके लिए जो भारी वर्षा की चेतावनी है वो अरुणाचल प्रदेश के लिए जारी रहेगी उसके अलावा मेघ गर्जन और वज्रपात की भी चेतावनी जारी रहेगी और जो सिक्किम और सब हिमालयन वेस्ट बंगाल है वहाँ पर भी फोक की चेतावनी जारी की गई है जो घना कोहरा है एक आधा सड़पे हो सकता है जो कि दिन तीन के लिए भी जारी रहेगी चौदह तारीख के लिए उसके अलावा अगर हम देखें तो दिन चार से दिन सात जो कि पंद्रह से अठारह तारीख तक और भी कोई विशेष प्रशो की चेतावनी जारी नहीं की गई है